ज्ञानदिग्रन्थस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपा तथा मह्यं प्रभाति स्वप्रभान्वितम् वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुता पदकमलम् श्रीगुरुं वैष्णवांश्च श्रीरूपं सागृहाथं सहगणान्वितं पञ्चजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनासहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादा सहगणान्विता श्रीविशाखान्वितांश्च हे कृष्णा करुणा सिन्धो दीनबन्धो जगत्पते गोपेशा गोपिका कान्ता राधा कान्ता नमोऽस्तुते रक्तकाञ्चन गौराङ्गी राधे वृन्दावनेश्वरि वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये वाञ्छा कल्पतरुभ्यश्च कुर्वा सिन्धुभ्येव च नमो विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनिति नाम्नि नमस्ते सरस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषा शून्यवादि पाश्चात्यवेशस्थानिनि जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर श्रीवास्तवि गौर भक्तवृन्द हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे हुकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयति गिरिं यत्कृपा तमहं वन्दे श्रीगुरुं दीनतारिणं मामनन्दमाधवं श्रीचैतन्य ईश्वरम् हरे कृष्ण. तो वंस अगेन वेलकम ऑल ऑफ यू. आप सभी भक्तों का आज के प्रोग्राम में हार्दिक स्वागत है. एंड एज अनाउंस्ड बाय रविपति दामोदर प्रभु वी विल बी टॉकिंग ऑन द टॉपिक गिवन टू अस इज कटिंग द नॉट्स ऑफ मटीरियल अटैचमेंट फैमिली अटैचमेंट मटीरियल अटैचमेंट. तो आज लेकिन घनश्याम प्रभु जी का 33rd मैरिज एनिवर्सरी भी है. सो बिफोर आई बिगिन आई वुड लाइक टू बेग फॉरगिवनेस फ्रॉम हिम एंड माता जी बिकॉज वी विल बी टॉकिंग सम हार्श थिंग्स हार्श रियलिटीज अबाउट मैरिज लाइफ एज वेल. क्योंकि शादी के समय जो हम गांठ बांधते हैं पहले लेते टाइम और उसके बाद जो और गांठें जुड़ती जाती है. सो नाउ द टॉपिक इज उन गांठों को कैसे खोला जाए कैसे काटा जाए. So that is the topic. So I specially beg forgiveness from Prabhu and Mataji. I didn't know this is a Krishna's arrangement or coincidence. Anyways, and plus today also happens to be my birthday by coincidence. So we should not forget the main purpose of the human form of life. That is to understand who is God and what is our connection with Him. All whatever sanskaras which we go through in our life, including Vivaha Sanskar, the ultimate aim of that is not to remain bonded in this life, in this material world, but to untie all the knots and go back to the Supreme Lord Shri Krishna. So I guess that's a good combination of the occasions. Okay. So now let's first begin. Let's talk. What is this knot which we are talking of? हम ये जो गांठ की जो बात कर रहे हैं, जिसको काटना है, जिसको खोलना है, वो गांठ है क्या? So just to keep everybody involved. What I thought was we'll take some sort of a interactive question and answers and quiz. After the lecture, you can ask me questions. During the lecture, I will ask you questions. Then it should be equalized, right? It's not that only you should ask me questions. So I hope that's fine with everybody. So let's begin by loudly chanting Hari Bol. Hari Bol. All ready? उसके पहले प्रश्न और उत्तर.
So what I would do is I would recite some verses and we will see who said to whom. Okay, that's the game or whatever you want to call it as. So I will recite one beautiful verse and then you can tell. Maybe the first choice will go to Prabhu's because Mata ji said that I guess are more learned. I take the liberty of that. So we'll recite the verse. Om Sahasriyam Yatuni Mavametam Tayor Vitor De Granthi Mahu Ato Graha Shetra Sutapta Vitte Janasi Mohoyam Aham Ameti. So the question is, who's saying this verse to whom? And what is the meaning of this verse? Okay, we don't have much time, so if Prabhu don't answer quickly, the chance goes to Mataji. No, that's a wild guess. Okay. But good attempt. Good attempt, thank you. So this verse is being spoken by Lord Rishabhdev to his sons. So it comes in the teachings of Lord Rishabhdev, Srimad Bhagavatam. And he is telling, Ato grashit, tayo martito radaya granthim. He is talking of this radaya granthim, the hard knot in the heart of all of us. And how is this knot formed? So he is telling, graha shetra sutapta vidde. So jaise hi hum shadi karte hai, vivaah samskar karte hai, we tie a knot literally also during the vivaah samskar aur uske saath hi hamare dil ke andar bhi gaathe banna chalu ho jati hai. And then as the wife comes, then obviously a house is needed, children happen, relatives are added, finance, money is required. इस प्रकार से एक के बाद एक हमारी जो गांठें जो है इस दुनिया में बढ़ती जाती हैं. एंड दिस इज व्हाट ऋषभदेव इज टेलिंग हिज सन्स अबाउट दिस हार्ड नॉट ऑफ द मटेरियल वर्ल्ड. नाउ हैविंग डिस्क्राइब्ड व्हाट इज द दिस नॉट व्हिच इज टॉक्ड अबाउट इन फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ द स्क्रिप्चर्स. ओके, बिफोर दैट आई विल जस्ट ब्रीफ यू अप दैट आई वुड बी टॉकिंग एन ओवरऑल व्यू ऑन द टॉपिक फ्रॉम द स्क्रिप्चर्स. शास्त्रों से थोड़ा हम अलग अलग एग्जांपल्स के साथ देखेंगे कि गांठ क्या है, कैसी है, उसको कैसे खोला जा सकता है. मे बी से फॉर अबाउट 20-25 मिनट्स एंड देन नेक्स्ट 15-20 मिनट्स सखी सुंदरी विल टॉक अबाउट टू डाइल्यूट द हार्ड फिलोसफी विच आई विल बी टॉकिंग. शी विल टॉक अबाउट सम प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स हाउ टू इज फॉर द टाइम बीइंग स्टे हैप्पी इन द गृहस्थ आश्रम एंड देन इवेंचुअली वी फुलफिल अवर गोल ऑल्सो. सो आई होप दैट शुड बी फाइन. या so now what kind of knot is this is also being described. ki ye jo gaath jo hai kitni dangerous hai, kitni khatarnak hai, iska shrimad bhagavatam mein varnan aata hai. So it is described that actually the okay, let me just read directly from the bhagavatam. Like tigers, jackals and other ferocious animals in a forest that are ready to take away lamb from the custody of its protector, the wife and children enter the heart of the merchant and plunder him in so many ways. तो वहाँ पे वो क्या बता रहे भागवतम में कि जब हमारी शादी होती है तो पत्नी और बच्चे आके क्या करते हैं, वो शेर और जैकल्स के समान है एंड दे जस्ट प्लंडर योर हार्ट, हमारे दिल को लूट लेते हैं, हमारा सब कुछ लूट लेते हैं. So these are not my words, these are words from the Bhagavatam. So please don't blame me, don't curse me, Matajis and children. Applies to both. So there Prabhu is correcting and he is adding that it is actually Bhagavatam in one sense, it is gender neutral. When they say women, for women it means men and for men it is women. Okay? So we should take it that way. So anyways, again the question, who is telling this to whom? Ye kaun kisko bol raha hai? Arya? ಏನ್ ಮಾತಾಡ್ತಾ ಇದೀಯ ನೀನು? ಏನಕ್ಕೆ ಫೋರ್ಸ್ ಮಾಡ್ತೀಯ ಮತ್ತೆ ರಿಷಾ? ನೋ ದಟ್ ವಾಸ್ ದ ಪ್ರೀವಿಯಸ್ ವರ್ಸ್ ವಿಚ್ ವಿ ಡಿಸ್ಕಸ್. ಅಭಿ ಯೆ ಕೌನ್ ಕಿಸ್ಕೋ ಬೋಲ್ ರಹಾ ಹೈ? ಸೊ ದಿಸ್ ಇಸ್ ಬೀಂಗ್ ಟೋಲ್ಡ್ ಬೈ ಜಡ ಭರತ್ ಟು ಕಿಂಗ್ ರಘುಗುಣ. ಹಿ ಇಸ್ ಟಾಕಿಂಗ್ ಅಬೌಟ್ ಹೌ ಡೇಂಜರ್ಸ್ ಇಸ್ ಟೆಲಿಂಗ್ ದಿಸ್ ಕಿಂಗ್ ದಟ್ ಯು ಹ್ಯಾವ್ ಆಲ್ರೆಡಿ ಎಂಟರ್ಡ್ ಇನ್ ಟು ದಿಸ್ ನಾಟ್.
And this is very difficult and is warning you how dangerous it is. Okay. So now, let's see another verse which describes about the nature of this knot. And at the same time, it is giving a solution also in the same verse. Okay. Abhi thoda easy verse aayega. So don't get excited. Let's give the chance first to propose itself. So it's let's recite the verse. It says, Tathasadhumanye asurvaryadehinam sada samudvignatiyam asatrahat itvatmapatam grahamandhakopam vanam katoyad harimashrayet. So, kon kisko bol raha hai? Prahlad Maharaj is telling to Hiranyakashipu, his father. So, Hari bol. So, the tough part goes to Mataji. What is this telling? Can you explain it in one line? Oh, I thought Mataji are scholars. I am sure he will prove me correct. Anyways, let's go quickly. So here Prahlad Maharaj yahan pe apne pita ko bata rahe hai asur shreshth. That sadhumanye asur bharya. You are the shreshth of the asuras. But you have accepted this material body, dehi naam. And this way you are attached. You have got so many attachments in this your life. So what he is telling? And you are always, because of having accepted this material body, which is temporary, and getting entangled in so many knots and attachments of material life, your mind is always agitated. Samudvigna. So it is always agitated. And what is the solution of it? And he is comparing this material life of such a person to a deep dark well. Andhakupam. He is telling hitvatmapatam graham andhakupam. Ki ye ek andhe kuwe ke saman hai. It's like a deep dark well. And the problem with the deep dark well is what? If you fall into it, you are sure to die. Because it's dry, it's deep and dark. वहाँ पे पानी है भी नहीं. कोई आपको पास उधर से निकलेगा भी नहीं कि आप उसको बुलाओ और आपकी जान बच जाए. So literally you will die. So it's comparing the family life of a materialistic person to like a andha kuwa, deep dark well. And then what is the solution he is giving? At least that can be told. Is telling vanam gato yad harimashraye van jaake hari ka ashray lo. So abhi hum kya kare, yahan se nikal kar seedha van ki or chale ya himalayas ki or chale? Vrindavan ki or chale. You are ready? Apne ghar ko hi paper submit kar diya aapne yahan par. Radha Jivan Prabhu is ready to help you in submitting the resignation. Okay. So anyways, Prahlad Maharaj is solution batate hai. Shayad Satyug mein us samay applicable hoga. But aaj ki tarikh mein maybe it sounds too difficult. So we will come to it. Don't worry about it. Okay. So another solution is being described. Let's recite that verse. न रूपम अस्येह तथोपलभ्यते न अन्तो न चादे न च संप्रतिष्ठां अश्वत्थमेनं सुविरुद्धमूलं असंघशस्त्रेण दृढेन चित्वा. जय सर, यू आर प्रूविंग मी राइट दैट माताजी आर मोर स्कॉलर. इट इज वर्स नंबर 3 फ्रॉम चैप्टर 15 ऑफ भगवद गीता, where it is describing how this material world is like an inverted banyan tree and how complicated this banyan tree is, ki jade aur shaka hai sab jagah phaili hui. You might also have seen some trees are so complex that they practically extend for kilometers, their roots, their trunks, and they are so intertwined ki aapko practically wo khud apne aap mein ek jungle ke jaisa lagta hai. To hamara bhautik jeevan jo hai, जैसे हमने बताया कि शादी करने के बाद, बच्चे होने के बाद, रिलेटिव्स जुड़ने के बाद, एक कार के बाद दूसरी कार, एक बंगला के बाद दूसरा बंगला, मे बी समर ओनिंग विलेजेस आफ्टर विलेजेस. सो इट बिकम्स टू एंटैंगल्ड लाइक दिस ह्यूज बैनियन ट्री एंड देयर इज नो वे यू कैन अनट्वाइन इट. कृष्णा इज टेलिंग द ओनली वे इज यू हैव टू पिक अप अ सोर्ड एंड लिटरली कट इट.
So it is described asanga shastrena dradena chitva. With the sword of detachment, you have to cut this hard knot. There is no way you can untwine it. गांठ को कभी कभी हम खोल लेते हैं सादी सी गांठों, लेकिन बहुत कॉम्प्लेक्स गांठों तो उसको काट नहीं पड़ता है. Similarly, another this solution, it is being described again in Srimad Bhagavatam. It is where this sword is compared to as the sword of knowledge. ज्ञानासिम आदाय तरति परम. So, Jadbharat is telling that you have to pick up this sword of knowledge which is sharpened with devotional service. तो यहाँ पे जो हम ज्ञान और वैराग्य की बात कर रहे हैं, it is not dry renunciation or dry theoretical knowledge, but we are talking of knowledge or renunciation which is along with bhakti. तो जैसे हम बोलते हैं कि भक्ति के दो by products होते हैं, ज्ञान एंड वैराग्य. You don't have to separately cultivate them, but at the same time they are actually complementary. जब हम डिवोशनल सर्विस वाला ज्ञान, कृष्ण रिलेटेड ज्ञान और वैराग्य यूज करते हैं भक्ति में, सो एवरीथिंग गोज टुगेदर. सो दे आर नॉट इंडिपेंडेंट थिंग्स. सो हियर दे आर टेलिंग पिक अप दिस सोर्ड ऑफ डिवोशनल, सोर्ड ऑफ नॉलेज विच इज शार्पन्ड विद डिवोशनल सर्विस एंड कट दिस नॉट, दैट इज द ओनली वे. सो दिस आई जस्ट गेव ए ब्रीफ इंट्रोडक्शन अबाउट वॉट इज नॉट, हाउ डेंजरस इट इज एंड हाउ कैन इट बी कट from the scriptures point of view. Now coming quickly, let's see certain examples from our history, from our shastras, that how these people were bounded and how they got rid out of it. So a typical example jo aata hai shastron mein, where the entire family is a materialistic family and they are deeply bounded by this material attachments. Can you think of any such example from the Shastra? Gajendra, okay. Dhritarashtra. So Dhritarashtra, Bhagavad Gita starts with one question of Dhritarashtra. Dhritarashtra vacha dharma kshetre kurukshetre samaveta yusava mamaka pandavascheva bhima purvat sanjaya. Unka prashn hi chalu hota hai ki mere bachche aur Pandu ke bachche kya kar rahe. So similar way, we are all bounded by this material life. We are interested in our children, what is happening and how they are progressing. What about the others' children, what is happening in their life. So this prakar se, hum dekhte hain ki Dhritarash, Gandhari aur unke 100 Kaurav putra headed by Duryodhan. They are all actually not interested at all in spiritual life. Gandhari, of course, she is a great virtuous lady in one sense. But when it comes to attachment of family life, Duryodhan was hardcore wicked person, Dhritarashtra was a weak person, kamjor vyakti tha. Kabhi thoda achcha soch leta tha, kabhi thoda bura kar deta tha. So, but they say when it was a question of attachment, how Dhritarashtra was so attached to power, position, kingdom, about his children getting the kingdom. Same way even Gandhari actually wanted his son to, although she was so virtuous, but when it came to her children, she was attached. Ki bhale jeet, means aapko राज्य मिले सॉर्ट ऑफ थिंग. एंड दुर्योधन ऑफ कोर्स वी नो व्हाट काइंड ऑफ पर्सन ही वाज. सो बट व्हाट वाज द रिजल्ट ऑफ सच ए पर्सन, सच ए लाइफ, व्हाट इज द अल्टीमेट, व्हाट हैपेंड टू देम? ऑल द 100 सन्स ऑफ दुर्योधन, धृतराष्ट्र एंड गांधारी, द 100 कौरवस, वो सब के सब मारे गए. सो बिकॉज ऑफ देयर, व्हेन वी आर सो एंटैंगल्ड इन दिस मटीरियल लाइफ, इन दिस नॉट्स, आवर अल्टीमेट डेस्टिनेशन इज नॉट दैट ग्रेट. वी विल बी डेड and we will lose this valuable human form of life. और धृतराष्ट्र यहाँ तक कि आप देखें कि उनके पूरे 100 पुत्रों की मृत्यु हो गई, उसके बाद भी वो राजमहल में रह रहे थे उन्हीं पांडवों के साथ जिन्होंने उनके पुत्र 100 कौरवों को मारा. और बताते हैं कि धृतराष्ट्र को खाना देने भी कौन जाता था? भीम, जिसने अकेले उनके 100 पुत्रों को मारा. So such kind of family life, such kind of human life is wasting, staying in the kingdom with so many. How hard this knot can be. Because family attachment ho gaya, saath mein your attachment to power, post, comforts. Then what actually eventually happens is by chance or by whatever Krishna's arrangement, this family had a good connection. And their good connection was with their relative Vidura, their brother Vidura.
तो पूरा महाभारत का वॉर जब हो जाता है, 100 कौरव मर गए, धृतराष्ट्र भी पांडव के साथ रह रहे हैं, तो विदुर को थोड़ी दया आती है कि ये धृतराष्ट्र मेरा भाई किस प्रकार का जीवन जी रहा है, गांधारी जो उनकी पत्नी कैसे इस भौतिक संसार में फंसे हुए हैं, लेट मी गो एंड हेल्प देम। He comes back to the kingdom and he starts speaking to Dhritarashtra in very harsh way. वो एक्चुअली लिटरली बोलते कि आपका जीवन जो है वो कुत्तों के जैसा जीवन है, भीम जैसा, हम कुत्ते के आगे रोटी फेंक देते हैं वैसे भीम आपके सामने रोटी फेंकता है, आपके सामने खाना फेंकता है और आप उसको खा रहे हो, वो भीम जिसने आपके 100 पुत्रों को मारा है। एंड व्हेन धृतराष्ट्र हियर्स दिस हार्श वर्ड्स ऑफ विदुरा, एट दैट टाइम हिज इंटेलिजेंस इज अवोकन एंड ही डिसाइड्स टू फॉलो विदुरा along with Gandhari. The same night they leave the kingdom and go to the forest and then they perfect their life. So yahan pe unki jo buddhi, as we heard, we have to pick up this sword of knowledge. So Dhritarashtra ko talwar mil gayi, Vidur ki bhakti se unko shakti mil gayi and he could cut this hard knot of material attachment. So this was one example, but the main key point, the saving grace in their family was what? The कनेक्शन विद विदुर। इसी प्रकार हमको हमारे जीवन में सोचना चाहिए, पूछना चाहिए कि डू वी हैव अ कनेक्शन लाइक दैट ऑफ विदुर। Someone who is a devotee and someone who is our well-wisher, that when we get astray in this family life, he can come and help us. So that we should always be conscious about. तो अब next question, प्रश्न ये उठता है कि this was like you may tell, okay, it was a materialistic family, Dhritaraj, Gandhari, Duryodhan, हम थोड़ी ना उनके जैसा है। You may say, हम आप Dhritaraj की बात क्यों कर, हम तो भक्त है भाई, तिलक लगा के बैठे, घंटी माला है, धोती कुर्ता है, and we are talking about Bhagavatam, so we are devotees, why should we be worried? Is it correct? No. Why? We might also get attached. Okay, everybody agrees to it? Yes. Anybody who doesn't agree? Okay. Shastros, and now the question comes. Can anybody think of any example from the scriptures? Or maybe before scriptures, any example that how devotees can also be attached? Or maybe you can quote one or two examples. Bharat Maharaj, okay. Mothers are always attached to their kids. See, Prabhus are going far off. Theoretical knowledge में जा रहे हैं कि हम तो भी attached नहीं हैं. जड़ भरत attached है, भरत महाराज was attached. But here we know, actually Mataji said also, कि we ourselves are attached. Why to go far off search in the scriptures? हम लोग खुद की जिंदगी में भी देखे, तो we are also attached. कि did my son get the mic or no? Did my daughter get to dance in the kirtan or no? Did she get to sing in the kirtan or no? So many attachments, right? Even as a devotee. May. So Dhritarashtra jaisi mentality ho gaya na? Maam ka pandavascha. Ki mere putra aur unke putra. Mere putra ko mil raha hai ki nahi mil raha hai. And I am also thinking, my son, my daughter, is she getting the mic? Is she going to get performance on the stage or no? तो हमारे अंदर भी अटैचमेंट है, जस्ट बिकॉज वी हैव चेंज्ड द एक्सटर्नल्स, इट डजंट मींस वी हैव बिकम टोटली प्यूरिफाइड, वी आर इन द प्रोसेस ऑफ इट, सो वी शुड एक्सेप्ट इट। ओके, एनीवे, सम एग्जांपल फ्रॉम द स्क्रिप्चर्स, वन वाज अबाउट भरत महाराज, पुरंजना, ओके, पुरंजना वाज नॉट अ डिवोटी इन दैट सेंस, आई एम टॉकिंग ऑफ अ फैमिली व्हिच इज डिवोटी, हस्बैंड वाइफ व्हिच आर डिवोटी, and they get astray, they get caught up. Sorry? Huh? Sudama's wife, she was not caught up in that sense. She was just concerned about her son. So that's fine. That's natural. Okay. Raghunath, okay. But lekin phir bhi unko aisa bande nahi the. Raghunath Das Goswami was conscious. Ajamila was not a, his wife was not a devotee. Bilva Mangal Thakur, okay, maybe sort of. But he was actually awakened by Chintamani. Okay. Dasharat Maharaj.
Okay, the wife goes astray, acceptable. Devuti and Kartama Muni. So I was looking for that answer actually. It's a very, very striking and a very, very glaring example. So we'll recite the verse. Actually, I should have given the hint to you. Anyway, so we'll give the hint now. The answer is already. So she is telling, Devuti is telling, Saham Bhagavato Nunam Vanchita Mayaya Drudam Yatvam Vimuktitam Prapya Nanamumukshaya Bandhana. Devuti or Kartam Muni ka varnan aata hai Srimad Bhagavatam mein. Kartam Muni is a great sage. He is on the perfectly realized soul. But then he wants to get married, enter into the Grahastha ashram. So by Krishna's arrangement, Swayambhuva Manu comes, his daughter Devuti gets married to Kartam Muni. And Devuti is also a very great lady. We will eventually see that how Mother Devuti and Kartam Muni, actually their son is the Supreme Personality of Godhead, this incarnation, Lord Kapila. So they are not ordinary souls, but we have got a very great example to learn from here. So yahan pe Kartam Muni jo hai, wo Devuti se vivaha karte hai. Kaafi time tak wo tapasya karte hai, bhakti karte hai. उसके बाद कर्दम मुनि समझते हैं, वो समझ सकते हैं कि उनकी पत्नी की इच्छा कि बच्चे पैदा हो और इस प्रकार से वो घर में गृहस्थ जीवन का आनंद लें। So he builds a beautiful from an austere, वो जंगल में रह रहे थे आश्रम में, वहां से निकल कर कर एक वो बहुत ही सुंदर महल बनाते, such a mansion which is actually very very magical. And with that, in that mansion, he goes to so many foreign trips, international trips, international meaning. Inter-universal, inter-planetary trips pe jaate hai. Sometimes on the Meru Mountain, sometimes on Nandan Garden, somewhere else. Aur aisa kai saal nikal jaate hai, 100 saal almost nikal jaate hai. And they enjoy the family life. And after that, Devuti says that I want to have children. So Kartam Muni, by his mercy, she gets 9 daughters. And now Kartam Muni is about to leave. So, but it is being described, let me caution you in Bhagavatam, that we should not think that actually they got astray. They are great personalities, as I said. But from our learning point of view, we can understand this. So Kartam Muni jo hai, unko pehle se hi malum tha, shaadi ke samay unhone bata diya tha, mera ek condition hai shaadi karne ka. Aur wo kya? Ki jaise hi aapko bachcha hoga, then I will continue on my path of perfection. I will leave you and take one plus. So he knew his exit point even before he entered into the Grahastha ashram. So this is very important even for us. Even before we enter the Grahastha ashram, we should keep our exit door kahan par hai humko malum hona chahiye, right? Jaise buildings mein, wherever office, houses, wherever you are living, you should always be aware where is the emergency exit. For aag lag gaya to kidhar se aapko nikal ke jana hai. Andhere mein bhi you have to run through it. So same way, you should always be aware of the exit. Yeah, so coming back, When Kartam Muni is about to leave the house and go to the forest to continue his bhakti, now Devuti is reciting this beautiful verse. Saham bhagvato nunam vanchita mayaya tridam yatvam vimuktinam prapya namumukshaya bandhana. So Devuti Mata pray kar rahi hai ki mera, I had such good fortune, you are such a transcendental sage, you could have given me liberation, you could have given me fearlessness. But I was foolish enough to get entangled in this material life. Aur main is chakkar mein phas gaya aur 100 saal hamare jo hai aise hi barbaad ho gaye. Now you are about to go, so I am so unfortunate. Please don't go. Bless me with fearlessness. Bless me so that I can also achieve the perfection of my life. Then of course we know the son Lord Kapila is born and Devuti takes instructions from him and perfects his life. But just to caution, why we discuss this example? That even in family life, even if you are great devotees, you may get astray. And here the psychology of a male body, male mind, and the female mindset is also very nicely depicted. That males are generally more intellectual, more rational. They are supposed to take vanprasth and sannyas and things like that. But sometimes the ladies, matajis, they are more emotional. They may get carried away with certain other attachments and other things. So we have to be carefully guarding our interests so that finally we don't lose sight of our goal. Okay. So next 5 minutes I will close and then we should talk. So abhi
कुंती महारानी का एक एग्जाम्पल हम देखते हैं भागवतम से। यहाँ पर हमने देखा कि भक्तों के फैमिली में भी प्रॉब्लम हो सकता है। सो नाउ कुंती देवी इज टॉकिंग ऑफ द टॉप मोस्ट लेवल। शी सेज दैट आई डोंट इवन वांट टू बी अटैच्ड टू द डिवोटीज आल्सो। शी प्रेज अथ विश्वेश विश्वात्मन विश्वम स्नेहपाशम इमं चिंदि दृढ़ पांडुषु वृष्णिषु। क्या प्रे कर रही है? She is a great devotee. Her both sides, paternal side and children side, both are devotees. Vrishni और Pandu, दोनों ही महान भक्त है भगवान के। लेकिन वो बोल रहे कि यदि मुझको आपके भक्ति में यदि कुछ रुकावट आती है, if I become partial because of my attachment to Vrishnis or Pandavas, I don't even want that. Please break off my attachments even to Pandavas and Vrishnis so that I can simply focus on your lotus feet. So this is of course a very high level of understanding, but nonetheless it's a beautiful prayer which we should remember and we should offer to Krishna so eventually we can come on that platform. So here I would quickly like to read Srila Prabhupada's quotation, what he is telling. He is telling, therefore it is some, a pure devotee cuts off limited ties of affection for his family and widens his activities of devotional service for all forgotten souls. To cut off all family affection means to broaden the field of activities. Without doing this, no one can be qualified as a brahmana, a king, a public leader or a devotee of the Lord. तो भक्त की तरह जब हम बात कर रहे हैं कि हमको family attachment काटना है, तो श्रीला प्रभुपाद is telling is simply meaning that we are not restricting ourselves to one family, but we are considering the entire world as one family. Vasudeva Kutumbakam. And we should have care and compassion, not just for our family members, but for everyone. And this is especially for a devotee, for a leader, for a king, for a brahmana. Because these people are supposed to be broad-minded. We cannot just be partial to our children, our family. So this, we should understand. And especially this is meant for people who take sannyas, like we have seen this, our ISKCON movement also. They have cut off their family ties and totally dedicated because they consider the entire world as their one family. As far as we are concerned, Grihastha Ashram, we are, of course, sannyas is not that easy and maybe we are not aiming also for that, but just how still continuing in this Grihastha Ashram, we may not get caught. We continue this along with care and compassion. We should not become fanatics. कि ये सब मोह है माया है, या हमने भागवतन से पढ़ा कि वाइफ और हस्बैंड दे आर लाइक टाइगर्स और जैकल्स एंड सो वी शुड जस्ट गिव देम अप। आज हमने सुना और हम कल छोड़ के चले गए। वी शुड नॉट बी फैनेटिक्स, वी शुड टेक केयर, परफॉर्म अवर ड्यूटीज नाइसली एंड देन इवेंचुअली अचीव अवर परफेक्शन विदाउट एनी हिंड्रेंस टू लॉर्ड श्री कृष्ण। सो विद दिस मे बी सखी सुंदरी विल टॉक सर्टेन maybe little light words so that our agitated mind is calmed down. And how in this Grihastha Ashram, staying in this Grihastha Ashram also comfortably we can practice bhakti and achieve our goal. तो अभी हम यहाँ पर सब अधिकतर ग्रहस्थास है ना, कोई ब्रह्मचारी सन्यासी तो हम सब ब्रह्मचारी, तो हम सब सेम लेवल पर हैं। तो अभी हम जो भी सुनेंगे शास्त्रों के अनुसार और प्रैक्टिकली हम क्या कर सकते हैं, वी विल ट्राई टू अंडरस्टैंड दैट। तो जब हम ये बोल रहे हैं उसका मतलब ये नहीं है कि हम लोग ऑलरेडी फॉलो कर रहे हैं, हम भी कोशिश कर रहे हैं फॉलो करने की। तो ये जो जर्नी है ये बहुत आसान नहीं है, लेकिन सब मिलकर एक साथ हम एक दूसरे की मदद करकर हम शायद वो जर्नी क्रॉस कर सकते हैं। तो जब हम फैमिली लाइफ की बात करते हैं, व्हेन वी टॉक अबाउट फैमिली लाइफ, तो उसमें सबसे पहला एग्जांपल हम लोग को पांडवास का देखना चाहिए। तो पांडवास जो थे, पांच भाई थे, पांच प्रकार का उनका टैलेंट था, पांच प्रकार के उनके वीकनेस थे। लेकिन जब पूरे फैमिली का आता है, से फॉर एग्जाम्पल अभी भीम था, तो भीम जो है वो क्विक एक्शन वाले हैं, हॉट माइंडेड और क्विक एक्शन वाले हैं। फिर युधिष्ठिर है, वो बहुत मैच्योर्ड है, कंपोज्ड है, शांति से समझदारी से डिसीजन लेकर फिर एक्शन करते हैं। अर्जुन जो है वो दोनों के कॉम्बिनेशन है। तो अभी
जो सिचुएशन आता है उसमें वो भाई आगे आके लिख लेता है. सिर्फ फॉर एग्जांपल अभी किचक का जो स्टोरी होता है तो उसमें उन लोग ने बैठ के चर्चा नहीं किया, डिस्कशन नहीं किया, सीधा भीम ने लीड लिया और उसने वो राजा किचक को मार दिया है ना. तो इसी तरह जो फैमिली में स्ट्रेंथ होता है, किसी भी एक बंदे का जो भी पॉजिटिव पॉइंट होता है या स्ट्रेंथ होता है वो पूरे फैमिली का स्ट्रेंथ होना चाहिए. और अगर वीकनेस होता है, ऑफकोर्स हम सब में वीकनेस है, कोई भी कमी है, कोई भी वीकनेस है, तो वो बाकी सबको फिलअप करना चाहिए. तो एज अ यूनिट, एज अ फैमिली, वी शुड बी परफेक्ट. परफेक्ट इन द सेंस एटलीस्ट वी शुड बी देयर फॉर ईच अदर. तो वी शुड कंप्लीट ईच अदर. तो कंप्लीट पे एक्चुअली मुझे गौर गोपाल प्रभु जी का एक जोक याद आता है. तो गौर गोपाल प्रभु जी कहते हैं कि एक हस्बैंड वाइफ है, वो लोग बात कर रहे हैं. तो वाइफ हस्बैंड से पूछती है, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन कंप्लीट एंड फिनिश. तो हस्बैंड कहते हैं, आपकी हमारे साथ शादी हुई, आप कंप्लीट हो गए. हमारी आपके साथ शादी हुई, तो हमको ऐसा फिनिश नहीं करना है, हमें एक दूसरे को कंप्लीट करना है. तो शास्त्रों में बहुत सारे ब्यूटीफुल एग्जांपल्स हमने सुने, लेकिन कभी कभी वो एग्जांपल सुनकर हमें ऐसा लगता है कि दिस इज आउट ऑफ माय रेंज, ये हमारे बस का नहीं है, हमारे लिए नहीं, ऐसे कुछ शुद्ध भक्तों के लिए है. तो ऐसा नहीं है. शास्त्रों में जो है उसको हम कैसे ट्रांसलेट कर सकते हैं अपने लाइफ में, इसके लिए गुरु, साधु और शास्त्र की हमें मदद लेनी चाहिए. तो ये जो फैमिली लाइफ के बारे में हम जो चर्चा कर रहे हैं, जो गृहस्थ आश्रम के बारे में चर्चा कर रहे हैं, तो यहाँ पर हस्बैंड वाइफ का अटैचमेंट होना, बच्चों के साथ अटैचमेंट होना, हमने घर बनाया है जिंदगी भर की मेहनत लगा के उससे अटैचमेंट होना, ये सब बहुत नेचुरल है. दिस इज ऑल वेरी नेचुरल एंड दिस इज ये स्वाभाविक है. लेकिन उस घर को अगर हम सिर्फ घर ही रखेंगे तो फिर हमारा ये मनुष्य योनि वेस्ट हो जाएगा. तो हमें क्या करना है, धीरे धीरे उस घर को क्या बनाना है, मंदिर बनाना है. तभी यहाँ पर अगर घर को मंदिर बनाना है तो सबसे पहले घर के अंदर झगड़े नहीं होने चाहिए. हाँ, सब घर में झगड़े होते हैं, लेकिन जैसा हमने चर्चा किया, एक दूसरे के जो स्ट्रेंथ्स होते हैं वो फैमिली का स्ट्रेंथ होना चाहिए. जो भी वीकनेस होती है वो बाकी लोगों ने फिलअप करना चाहिए, नहीं तो कोई भी तीसरा आकर आपको आसानी से खंडित कर सकता है, आपको डिट्रैक्ट कर सकता है ना. तो इसमें जब हम कहते हैं कि डिटैचमेंट के साथ हमें अपना लाइफ जीना है, तो अगर अगेन इसका मतलब ये नहीं है कि सब कुछ छोड़ दिया और हम जंगल में चले गए और हमने संन्यास ले लिया. हमारी वो कैपेबिलिटी भी नहीं है और वो इच्छा भी नहीं है. एंड लकीली कलयुग में वैसे जंगल भी नहीं है, तो हमें जंगल में नहीं जाना है ना. तो हम जंगल जाने से तो बच गए, लेकिन अभी क्या करना है, घर को कैसे धीरे धीरे मंदिर करना है. और हम जो भी अपने एक्टिविटीज कर रहे हैं, जो भी गृहस्थ आश्रम के मर्यादा में हमारी ड्यूटीज है, वी हैव टू फुलफिल अवर ड्यूटीज. लेकिन सिर्फ वही करते नहीं रहना है, वह करते करते कैसे करना है, कृष्ण को केंद्रित करके करना है. सो वी हैव टू डू निष्काम कर्म योग. ये सब भगवद गीता में आप लोग ने पढ़ा होगा, तो आई विल नॉट गो डीप इन टू इट. तो उसमें अपने आचार्यगण क्या कहते हैं, दोज हु प्रे टुगेदर दे स्टे टुगेदर, दोज हु डांस टुगेदर दे एडवांस टुगेदर. तो पूरे फैमिली को किस तरह से एक होकर भक्ति करना चाहिए और अपना यह मनुष्य योनि को सार्थक करना चाहिए. तो शिल प्रभुपाद बहुत अच्छी टिप्पणी देते हैं इसमें. शिल प्रभुपाद कहते हैं कि फैमिली अटैचमेंट इज द ग्रेटेस्ट इम्पेडिमेंट इन द मैटर ऑफ एडवांसिंग इन कृष्णा कॉन्शियसनेस. लेकिन यही फैमिली जब डिवोटीज बन जाते हैं तो यही जो इम्पेडिमेंट है ये आपका स्टेपिंग बन जाता है. इस पर ही आप पैर स्टेप कर ऊपर जा सकते हैं. तो किस तरह से अपने कमजोरियों को आपने अपना स्ट्रेंथ बनाया, सिर्फ इसके लिए क्या एक परिवर्तन किया, कृष्ण को अपने लाइफ में जोड़ा. तो भक्ति योग में हमें कुछ तोड़ना नहीं है, सिर्फ कृष्ण को अपने लाइफ में जोड़ना है. तो इट इज वेरी सिंपल. अगर हम बहुत डीपली इसके बारे में अध्ययन करते हैं तो एक्चुअली वो हमको और हेल्प करता है ये समझने के लिए. तो श्रीला भक्ति विनोद ठाकुर का एक बहुत अच्छा कोट है, वो कहते हैं कि जब मैं अपने काम से ऑफिस से घर आता हूँ तो मैं देखता हूँ मेरे घर में कीर्तन चल रहा है, सेवा चल रही है. तो वो कहते हैं मुझे ऐसा लगता है गोलोक स्वयं मेरे घर में आ गया है, गोलोक का हैज मैनिफेस्टेड इन माय हाउस. तो कितना इम्पोर्टेंट है हमें अपने घर को वृंदावन बनाने का या मंदिर बनाने की एटलीस्ट हमें कोशिश करनी चाहिए. तो जब हम डिटैचमेंट की बात करते हैं तो इट इज डिटैचमेंट ऑन द मटेरियल लेवल बट अटैचमेंट ऑन द स्पिरिचुअल लेवल, है ना. बच्चों से ऐसा नहीं कह सकते ठीक है मुझे खुद से डिटैचमेंट है, और हस्बैंड से भी नहीं कह सकते डिटैचमेंट हो गया, नो खाना नो नथिंग, यू डू ऑन योर ओन नाउ. तो ऐसा नहीं है, डिटैचमेंट इज ऑन द बॉडीली लेवल बट ऑफ कोर्स ऑल आवर ड्यूटीज रिस्पांसिबिलिटीज वी हैव टू डू ऑन द स्पिरिचुअल लेवल. तभी इसमें घर में रहना है, वी हैव टू कंटिन्यू स्टेइंग एट होम. अपने जो भी गृहस्थ आश्रम के मर्यादा में हमारी जो भी ड्यूटीज है, जो भी कर्तव्य है, वो हमें अच्छी तरह से करना है, सारे एक्टिविटीज करना है, लेकिन कृष्ण को केंद्रित करके करना है. तो इसको क्या कहते हैं, युक्त वैराग्य.
इसमें आपका अटैचमेंट भी है ऑन द स्पिरिचुअल लेवल और डिटैचमेंट भी है ऑन द मटेरियल लेवल. सो दिस इज नोन एज युक्त वैराग्य. तो अभी ये जो हम युक्त वैराग्य और निष्काम कर्म योग और घर को मंदिर बनाने की जो बात करते हैं, ये हम रातों रात नहीं कर सकते कि चलो आज लेक्चर में सुना आज से ये घर मंदिर बन गया है. तो ये रातों रात नहीं हो सकता. इट इज अ वेरी ग्रेजुअल प्रोसेस एंड इट इज अ टीम वर्क. घर में सबको एक ही दिशा में चलना है. इट्स अ वेरी ग्रेजुअल प्रोसेस एंड इट इज अगेन विद अवर डे टू डे एक्टिविटीज ऑफ लाइफ ओनली. तो इसमें सबसे इम्पोर्टेंट एक आस्पेक्ट आता है, वो है घर में सब लोगों का आपस में कैसा संबंध है, स्पेशली हस्बैंड और वाइफ का कैसा रिलेशनशिप है. तो हस्बैंड और वाइफ का रिलेशनशिप जो है उसके बारे में बहुत सारे टिप्पणियां दिए हुए हैं अपने शास्त्रों में भी कि गृहस्थ आश्रम में क्या क्या रूल्स है, क्या क्या रेगुलेशंस है. तो उसमें से कुछ कुछ चीजें हमने पकड़ी है और आपके साथ अभी शेयर करेंगे. तो इसमें जो अभी हम पॉइंट्स दे रहे हैं वो हम भी कोशिश कर रहे हैं फॉलो करने की. हम सब साथ में फॉलो करेंगे ये. तो हस्बैंड और वाइफ में कैसा रिलेशनशिप होना चाहिए, सिर्फ स्किन लेवल पर नहीं होना चाहिए. जो सिर्फ फिजिकल लेवल पर अटैचमेंट होता है उसको अपने शास्त्र क्या कहते हैं, स्किन डिजीज. वो कृपण लोगों की वैसी सोच होती है. तो यहाँ पर जो रिलेशनशिप की हम बात कर रहे हैं वो रिलेशनशिप क्या होगा कि दिस विल स्ट्रेंथन अवर. तो वो जो बॉन्ड स्ट्रेंथ होगा अगेन वो फिजिकल लेवल पर नहीं होगा. तो यहाँ पर सबसे पहले हमें हस्बैंड वाइफ को कैसा होना चाहिए, आपस में कैसा हमारा रिलेशनशिप होना चाहिए. तो फर्स्ट पॉइंट हमने डिस्कस किया था कि वी शुड कंप्लीट ईच अदर. वो सबको याद है, कंप्लीट करना है, फिनिश नहीं करना है. फिर एक नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है कि वी शुड अप्रिशिएट ईच अदर. कि ऐसा नहीं है कि हमें अप्रिसिएशन की बहुत जरूरत है, हम उसकी भूख है, लेकिन वो अप्रिसिएशन जो आता है ना, दैट कीप्स यू लाइव, है ना, दैट कीप्स यू मूविंग. वी विल हैव डिफरेंस ऑफ ओपिनियन. हम दो अलग अलग बैकग्राउंड से आए हैं, अलग अलग एजुकेशन है, अलग अलग अपब्रिंगिंग से आए हैं, तो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन श्योरली होगा, लेकिन वो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन को एग्रीवेट नहीं करना है, उससे बैठ के सॉल्व करके कॉमन सोल्यूशन पर आना है. सो फर्स्ट इज टू कम्प्लीट ईच अदर, सेकेंड इज टू अप्रिशिएट ईच अदर. फिर है एनकरेजिंग ईच अदर, एक दूसरे को प्रोत्साहित करना है. बाहर वाले तो करते ही है प्रोत्साहित, लेकिन जब अपने हस्बैंड या अपने वाइफ से मिलता है तो वो इट रियली बूस्ट्स यू अप, है ना. तो उसमें एक दूसरे को एनकरेज करना है, क्योंकि ये जो जर्नी है, जैसे हमने बात की, ये छोटी मोटी जर्नी नहीं है, कितने कितने जन्मों से चल रहा है. तो अभी अगर हमें मौका मिला है कृष्ण भक्त बनने का, और अगर घर में भी वैसा माहौल है, तो वी शुड हेल्प ईच अदर इन दैट जर्नी एंड एनकरेज ईच अदर. नेक्स्ट इज रिस्पेक्ट. बहुत जरूरी है ये रिस्पेक्ट. रिस्पेक्ट द हस्बैंड शुड रिस्पेक्ट द वाइफ एंड द वाइफ शुड ऑल्सो रिस्पेक्ट द हस्बैंड. तो इसमें अपने शास्त्र कहते हैं कि जिस घर में स्त्री का मान नहीं होता है, वेयर देयर इज एन अब्यूज ऑफ द वुमन, तो अपने शास्त्र कहते हैं कि वहां पर लक्ष्मी जी नहीं टिकती हैं, क्योंकि जो गृहिणी होती है वो लक्ष्मी का रूप होता है. आप उसी की ही अगर अब्यूज कर रहे हैं, उसको ठीक से ट्रीट नहीं कर रहे हैं, तो वहां पर लक्ष्मी नहीं रहती है. आचार्य गण ये भी कहते हैं कि जहां पर स्त्री का सम्मान नहीं होता है, आज नहीं तो कल वो जो वंश है वो खत्म हो जाता है. तो ये बहुत जरूरी है कि उसका मान करना है, क्योंकि वो भी अपना सब कुछ घर बार छोड़कर यहाँ पर रणभूमि में आई है अपना कर्तव्य करने के लिए. अपनी जान पे खेलकर वो आपके कुल को वंश देती है, आपके बच्चे उत्पन्न करती है ना. तो इसके लिए वो एक बेसिक रिस्पेक्ट बिटवीन द कपल, दिस गोज ऑन बोथ द साइड, इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. फिर जो नेक्स्ट दो पॉइंट जो बोलने वाली हूँ, बहुत डिफिकल्ट है, लेकिन वो हमें करना है. देयर इज नो चॉइस. टॉलरेंस एंड फॉरगिवनेस. टॉलरेट तो करना ही एक दूसरे को, स्पेशली इंडियन मैरिजेस में क्या होता है, एक बार शादी हो गई तो पता है कि मोटा मोटी ये चल जाएगी, कैसे भी खींच लेते हैं, कैसे भी कर लेते हैं, है ना. लेकिन जैसे जैसे कलयुग बढ़ता जा रहा है, इट इज फॉर द नेक्स्ट जनरेशन, इट इज सो स्कैरी एक्चुअली, यू नो, कितने सारे डाइवोर्सेज हो रहे हैं, कितने सारे अलग अलग प्रकार के अब्यूसेज शुरू हो गए हैं सोसाइटी में. तो ये सब जो है विद इन द फैमिली वी हैव टू टॉलरेट ईच अदर, क्योंकि अप्स एंड डाउन्स तो आते ही रहेंगे. यहाँ पे शास्त्र क्या कहते हैं कि जो गृहस्थ आश्रम का जर्नी होता है वो कैसा होता है, इट्स नॉट अ केक वॉक. हाँ, वो हम माउंटेन्स में चलते हैं ना, ऊपर नीचे, हम कैसे माउंटेन्स ड्रॉ करते थे ना बचपन में, तो गृहस्थ आश्रम का जो जर्नी है वो वैसा ही है, ऊपर नीचे, कभी बूस्ट अप होंगे, कभी यू फील सो लो. तो ये सब में हमें अपने पार्टनर का एनकरेजमेंट, एप्रिसिएशन और सपोर्ट हमेशा हमेशा चाहिए. दिस गोज अगेन बोथ द वेज. इवन द मैन मे फील लो समटाइम्स फ्रॉम द ऑफिस, कितना स्ट्रेस होता है, कितना यू हैव टू प्रूव योरसेल्फ एवरीवेयर. सो द सपोर्ट एंड एप्रिसिएशन, एनकरेजमेंट गोज ऑन बोथ द साइड्स. फिर लास्ट इज फॉरगिवनेस. लास्ट नहीं है, और भी बहुत सारे होंगे, लेकिन ये कुछ पॉइंट्स हैं जो हमने पिकअप किए. फॉरगिवनेस. एक मिस्टेक किया और जिंदगी भर लेकर उसको बैठे रहे, गलत है. हाँ, ये मैं कह रही हूँ, लेकिन मैं भी वो कोशिश कर रही हूँ करने की, इवन आई एम नॉट एबल टू फॉलो इट टोटली.
टू एयर इज ह्यूमन, मनुष्य है हम गलती तो करेंगे, लेकिन 20 साल पहले भी तुमने ऐसे ही किया था, आज भी तुमने ऐसे किया, तो वो सब नहीं करना है. वी हैव टू फॉरगिव एंड वी हैव टू कैरी ऑन विद दिस जर्नी. सो दिस विल हेल्प अस टू प्रोग्रेस इन अवर स्पिरिचुअल लाइफ एंड ऑल्सो इट विल गिव अस अ हैप्पी मटीरियल लाइफ. जो गृहस्थ आश्रम में भी हमारा जो लाइफ होगा वो भी स्थिरता होगी, उसमें स्टेबिलिटी होगी और धीरे धीरे हम सब टूवर्ड्स द स्पिरिचुअल पाथ हम सब एक साथ प्रोग्रेस करेंगे. तो इसमें और एक बात जो हमने जो बहुत आई लाइक दैट पॉइंट वेरी मच वाज कि आपस में भी फैमिली को है ना, ठीक है हम डिवोटीज है ना, तो हम लोग का बहुत लाइफ सीरियस हो जाता है कि नहीं हम डिवोटीज है तो बहुत एक अलग ही राह में चला जाता है वो लाइफ. तो उसमें भी वी शुड गिव क्वालिटी टाइम टू ईच अदर. बच्चों के साथ भी टाइम स्पेंड करना है, हस्बैंड एंड वाइफ ने भी अपना अलग टाइम स्पेंड करना चाहिए है ना. उसमें यू टॉक एनीथिंग, ऑल योर पर्सनल मैटर्स यू कैन टॉक, यू कैन डिस्कस एनीथिंग एंड एवरीथिंग, दैट इज देयर स्पेशल टाइम. और हमेशा एकदम ऐसा ग्रेव और सीरियस नहीं रहना चाहिए, थोड़ा मजाक होना चाहिए, थोड़ा एंजॉय करना चाहिए. धाम तो हम सब जाते ही हैं कि डिवोटीज हैं, हम धाम जाते हैं, हम मंदिर जाते हैं, हम प्रोग्राम्स में जाते हैं, कभी कभी शॉर्ट वेकेशंस पर भी जाना चाहिए. तो ये सब क्या होता है, एक थोड़ा चेंज देता है लाइफ में है ना. ऑफकोर्स वेकेशंस जाकर आप चार नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं, अगर चैंटिंग नहीं कर रहे तो ऐसे वेकेशंस पर मत जाइए. वेकेशंस पर वही जाना है जहाँ पर आपको आने के बाद चैंटिंग करने का और मन करे, सेवा करने का और मन करे. दिस इज टू एनकरेज यू इन योर टू एनकरेज यू एंड ब्रिंग यू अप इन योर स्पिरिचुअल लाइफ. ओके, तो अभी जब हम अच्छी तरह से धीरे धीरे कोशिश कर रहे हैं घर गृहस्थी में निष्काम कर्मयोग करने की, तो इसमें हम लोगों को अपने फ्यूचर के बारे में भी थोड़ा सोच विचार करना चाहिए, थोड़ा प्लानिंग करना चाहिए. हाँ, वी शुड ट्राई टू प्लान अवर फ्यूचर ऑल्सो. क्योंकि जो डिवोटीज है जिंदगी भर तो आपको काम नहीं करना है, 12 घंटा 15 घंटे की ड्यूटी में, इट इज अ वेरी स्ट्रेसफुल लाइफ. तो आपको धीरे धीरे अपना लाइफ भी इस तरह से प्लान करना है कि कुछ समय बाद, शास्त्र तो 50 साल की उम्र कहते हैं लेकिन मुझे नहीं लगता 2 साल में हमारा हो जाएगा, तो 55 या 60 साल की उम्र, जो भी आपका प्रैक्टिकल है, हाँ कुछ समय के बाद श्योरली हमको अपना जो ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, जिम्मेदारी है नेक्स्ट जनरेशन को देके, अपना अधिक समय फिर भक्ति में लगाना है. ऐसा जरूर होना चाहिए और ये रातों रात अगेन नहीं हो सकता है, हमको बहुत अच्छी तरह से इसके लिए भी प्लान करना है. वी हैव टू प्लान अवर फ्यूचर वानरप्रस्थ आल्सो. हाँ, मैंने वानरप्रस्थ शब्द यूज नहीं किया क्योंकि वो थोड़ा स्कैरी हो जाता है ना. तो हमको धीरे धीरे ऐसा करना है कि हम ज्यादा वक्त अपनी भक्ति में लगा सके. अभी भी हम भक्ति कर रहे हैं लेकिन तब हम और समय उसमें देना चाहेंगे, और धाम में जाके रहेंगे. अभी धाम में जाते हैं तो 1 हफ्ता 2 हफ्ते बाद वापस आना पड़ता है, नहीं तो जॉब चला जाएगा, बच्चे का स्कूल में दिक्कत हो जाएगा. तो वानरप्रस्थ के बाद हम 2 महीना 3 महीना 6 महीना ऐसे जाकर भी धाम में रह सकते हैं. एक्चुअली दैट इज सच अ लवली एक्सपीरियंस है ना. तो ये तो इस तरह से हमको अपना लाइफ बहुत अच्छे से प्लान करना चाहिए. इसमें एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है, हमको फाइनेंशियली भी प्लान करना चाहिए है ना. डिवोटीज है इसका मतलब ये नहीं कि हमारे खर्चे नहीं है. जब आप नहीं कमा रहे हैं तो उस वक्त के लिए हमारे पास अच्छी तरह से सेविंग्स होनी चाहिए ताकि मटेरियली भी एंजाइटी नहीं हो और स्पिरिचुअली भी हम जो करना चाहते थे अपने लाइफ में वो भी कर सकते हैं. आप सब कुछ अगर दे दोगे नेक्स्ट जनरेशन को तो भी आपका स्पिरिचुअल लाइफ डामाडोल हो जाएगा. मटेरियल लाइफ तो होगा ही, स्पिरिचुअल लाइफ भी हिलने लगेगा. तो इसके लिए प्लानिंग कर रहे हैं तो उसमें फाइनेंशियल प्लानिंग इज ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. फिर ठीक है, तो अभी आप सब ऑलरेडी निष्काम कर्म योग कर रहे हैं तो मैं शास्त्रों में बहुत डीपली जो कहा है वो मैं नहीं कहती हूँ. तो अभी हम लोग ने जो चर्चा की है अभी तक उसको हम समराइज करेंगे क्योंकि टाइम भी हो गया है. तो वी विल समराइज. तो अभी तक हमने तो अभी इतना सब हमने सुन लिया शास्त्रों के बारे में, इतना जो ग्रेव पार्ट है वो भी सुन लिया, जो लाइफ जो हम कर सकते हैं डे टू डे में वो भी सुन लिया. तो उसको अभी एक छोटा सा हम समराइज करेंगे. तो हमें करना क्या है, आपको क्या करना है, ए बी सी डी करना है बस. ए क्या है, एसोसिएशन. हमें संघ करना है, संघ अपने फैमिली वालों का भी लेना है. हम बाहर जाके सबका संघ लेते हैं और वाइफ को टाइम नहीं देते हैं, बच्चों को टाइम देते नहीं देते, वैसा संघ नहीं करना है. पहले अपने घर में सबको संघ लेना है. यू ट्राई टू हेल्प ईच अदर देयर एंड एज अ फैमिली ऑल्सो हमें शुद्ध भक्तों का संघ लेना चाहिए. जिससे भी हमको इंस्पिरेशन मिले उनसे हमको संघ लेकर अपने अपना जो आध्यात्मिक लाइफ है उसको कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं उसके बारे में चर्चा करनी चाहिए. दैट इज ए. बी इज बुक्स. बुक्स मतलब हमें शास्त्रों का पठन करना चाहिए. जो इतने सारे ये सब कोर्सेस कर रहे हैं वो जरूर करना चाहिए. भक्ति शास्त्री भक्ति वैभव हमको जरूर करना चाहिए. इसी बहाने हम बहुत डीपली और बहुत सिस्टमैटिकली शास्त्रों का स्टडी करते हैं. अदरवाइज ऑन अवर ओन इट इज वेरी डिफिकल्ट टू स्टडी रेगुलरली सो नाइसली. वो टीचर डंडा लेके खड़ा रहता है, एग्जाम लेता है, तो हम उस बहाने पढ़ाई करते हैं.
तो शास्त्रों का जब हम अध्ययन करते हैं तो उससे क्या होता है, हमारी जो श्रद्धा है और हमारा जो कमिटमेंट है वो और स्ट्रेंथन होता है, हमारा जो अंडरस्टैंडिंग है वो बहुत इंटेंस होता है और बहुत डीप हो जाता है। तो इसके लिए शास्त्रों का अध्ययन करना, सिस्टमैटिकली स्टडी करना बहुत जरूरी है। जहां से भी आपको कंफर्टेबल लगे वहां कीजिए। इतने सारे इंस्टीट्यूट हो गए हैं, हर इस्कॉन टेम्पल में हो रहा है, ऑनलाइन ऑफलाइन बहुत सारे ऑप्शन है, लेकिन हमें शास्त्रों का अध्ययन बहुत अच्छी तरह से करना चाहिए। और ये तो हो गया पर्सनल लेवल पर। फैमिली लेवल पर भी काफी फैमिलीज में रूल है, यू नो, सोने से पहले आधी घंटा वो लोग साथ में रीड करते हैं। दे रीड वन श्लोक ऑफ भागवतम और भगवद गीता। बच्चों के साथ एक पेज कृष्णा बुक पढ़ते हैं। तो जो भी आपके लाइफ में जो भी प्रैक्टिकली आप कर सकते हो, वो एक छोटा सा कमिटमेंट करना चाहिए, रोज हम इतना रीड करेंगे। तो ये शास्त्र का अध्ययन करना बहुत जरूरी है। ए हो गया, बी हो गया, सी। सी इज चैंटिंग। चैंटिंग सबको पता है, 99% ऑफ डिवोशनल लाइफ इज चैंटिंग। तो उसके बारे में हम नहीं बोलेंगे क्योंकि वो बहुत बहुत डीप टॉपिक है। तो चैंटिंग भी हमें करना है, तो आपको पता है ज्यादा से ज्यादा फर्स्ट हाफ ऑफ द डे में कंप्लीट करने की कोशिश करना है। साथ में करते तो बहुत अच्छे से चैंटिंग होता है, अकेले करते तो ये जो चंचल मन है ये चैंटिंग को छोड़ के और सब जगह भ्रमण करके आ जाता है ना। तो हमें भक्तों के साथ या अपने फैमिली मेंबर्स के साथ बैठ के चैंटिंग करना है। बच्चे अपने आप चैंटिंग नहीं करते हैं, तो कोई भी एक पेरेंट भी उनके साथ रहकर चैंटिंग कर सकते हैं। एंड लास्ट इज डी इज डायट एंड डीटी वर्शिप। घर को मंदिर बनाना है। जब हम बात कर रहे थे घर को मंदिर बनाना है, मंदिर बनाना है, तो कैसे बनाना है? घर में विग्रह लाना है। जब हम विग्रह की पूजा, जब घर में विग्रह आता है तो एक्चुअली पूरा घर का जो माहौल है वो पूरा बदल जाता है, क्योंकि पूरा घर वो जो आपके विग्रह है उन पे केंद्रित हो जाता है। तो उनको घर के प्रोमिनेंट प्लेस में रखना है मंदिर को, और सबको मिलके विग्रह की सेवा करना है। तो प्रभुपाद कहते हैं कि गृहस्थ आश्रम में विग्रह की सेवा करना बहुत जरूरी है, सो दैट एवरीवन इज पॉजिटिवली एंगेज्ड इन द हाउस। है ना, विग्रह है तो कंपलसरी ताजा खाना बनेगा, विग्रह है तो घर भी साफ रहेगा, विग्रह है तो हम कीर्तन भी करेंगे, भक्त भी आएंगे दर्शन करने के लिए, ऊपर नीचे के नॉन भक्त भी आएंगे दर्शन करने के लिए। सो गृहस्थ डिवोटीज आर एडवाइज्ड टू अडॉप्ट डीटी वर्शिप विच इज सूटेबल अकॉर्डिंग टू देयर अरेंजमेंट्स। जो भी हमारे टाइम प्लेस एंड सिचुएशन, हमारे कैपेसिटी के अनुसार हम जो कर सकते हैं, वैसे विग्रह अपने गुरु साधु और शास्त्र के गाइडेंस से लाकर हमको विग्रहों की सेवा जरूर करनी चाहिए। ओके, तो एंड डी ऑल्सो मीन्स डाइट। तो डाइट मीन्स कृष्ण प्रसाद खाना। तो जो हम कृष्ण प्रसाद खाएंगे तो जैसा अन्न वैसा मन, तो धीरे धीरे हम लोग और अपने भक्ति में आगे बढ़ेंगे। तो जैसे जैसे हम अपने फैमिली लाइफ में धीरे धीरे ये प्रैक्टिकली फॉलो करने लगते हैं, तो अपने आप एक है ना फिल्ट्रेशन आ जाता है। परम दृष्टवा निवर्तते, कृष्ण भी भगवत गीता में कहते हैं परम दृष्टवा निवर्तते, मतलब अपने आप वो एक फिल्ट्रेशन आ जाएगा आपके दिमाग में कि क्या ये जो मटीरियल चीजें हैं अपने आप वो आप छोड़ते रहोगे, एंड यू विल स्टार्ट कॉन्सेंट्रेटिंग मोर ऑन योर स्पिरिचुअल लाइफ। ये जैसे जैसे हम भक्ति योग में आगे एडवांस होते रहेंगे, ये जो फिल्ट्रेशन है ये ऑटोमेटिकली आता रहेगा। दिस इज एन ऑटो फिल्टर विच गेट्स डेवलप्ड इन अवर सेल्फ्स एज एंड हाउ वी प्रैक्टिस स्पिरिचुअल लाइफ। तो ये सब जो अपने घर में जो सब सदस्य हैं, ये एक्चुअली इनको हमें कैसे देखना है, मेरा हस्बैंड, मेरी वाइफ, मेरे पैदा किए हुए बच्चे, ऐसा नहीं है। ये सब कौन है? भगवान। दीज आर ऑल कृष्णाज रिप्रेजेंटेटिव। कृष्णा ने हमें इसकी देखरेख के लिए भेजा है। तो हम वी आर नॉट द ओनर्स, वी आर द सर्वर्स, वी हैव टू सर्व देम। तो इस धारणा से अगर हम अपना ड्यूटीज करेंगे तो इट विल एनेबल अस टू परफॉर्म अवर ड्यूटीज मोर डिलिजेंटली एंड मोर ट्रूथफुली, एंड वी विल ऑल लीड अ वेरी हैप्पी पायस एंड कृष्णा कॉन्शियस लाइफ। तो लास्ट वन स्टेटमेंट जो अपने इस फॉन्ड का फेवरेट स्टेटमेंट है, हमारा लाइफ कैसा होना चाहिए? सिंपल लिविंग, हाई थिंकिंग। लेकिन हम क्या करते हैं? सिंपल थिंकिंग एंड हाई लिविंग करते हैं। तो ऐसा नहीं करना है। वी हैव टू लिव अ सिंपल लाइफ, और हाई थिंकिंग मतलब हमें शास्त्रों के अनुसार वैसा विचार धारणा रखनी चाहिए और धीरे धीरे उसको अपने जीवन में उतारना है। सो डिवोशनल सर्विस अंटो द सुप्रीम लॉर्ड इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ गृहस्थ लाइफ। हरे कृष्ण। तो जो भी प्रश्न है आप यहाँ पूछ सकते हैं। yes, so. Prabhuji, suppose the Mataji is eating prasadam and Prabhuji is eating Navesh and children is now in between. So now the children sometimes eat prasadam, but sometimes the influence of father
has to eat normally. So how we can, this question asked to me, I could not answer. So I do not, I am looking for some answers. Probably if anything you can guide on that, Krishna. So it's a very difficult situation. कि हस्बैंड नॉनवेज खा रहा है या और वन पार्टनर इज सिटिंग नॉनवेज अदर पार्टनर इज डिवोटी ट्राइंग टू प्रैक्टिस चिल्ड्रन आर ऑफ कोर्स कंफ्यूज्ड क्योंकि सम पर्सन फादर और मदर वन पेरेंट इज सेलिंग समथिंग अदर पेरेंट इज डूइंग समथिंग एल्स व्हाट इज करेक्ट दे हैव गॉट देयर ओन आइडियाज सो इट्स अ वेरी डिफिकल्ट सिचुएशन मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज द पर्सन हु इज अ डिवोटी ही और शी शुड अंडरस्टैंड दैट बिकॉज द ओनस लाइज ऑन द डिवोटी जो नॉन डिवोटी उसको ऑनेस्ट नहीं लाइक आता उसको तो हम उससे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते तो जो डिवोटी है उसको ही एक तो भगवान से प्रार्थना करना है कि मुझको रास्ता दिखाओ दैट इज वन थिंग सेकंड थिंग इज ऑन हर ओन और हिज ओन प्रिंसिपल्स ही शुड ट्राई टू नॉट कॉम्प्रोमाइज एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम जैसे यदि श्रीला प्रभुपाद जी की सिस्टर की बात हम बात करें पीसी मां तो शी वॉज मैरिड टू ए फैमिली वेयर दे शी हैड टू इवन कुक फिश एंड ऑल फॉर द फैमिली मेंबर्स But then, she herself was practicing pure Vaishnavism. So, iske liye khud ki practice pe humko bilkul bhi compromise nahi karna hai under any condition of life. That is for sure. Like jaise Kardamani Devuti Mata ke udaharan mein bhi humne dekha. Kardamani was very clear, this point I have to exit and go ahead. Beech mein, if they wanted, if Devuti was ready, even they wouldn't have gone for that grahastha life and children and all those. Wo 100 saal jo unhone waste kiye, उसके पहले ही कृष्ण भक्ति ही नहीं कर पा रहे We can just complete, like you say, वो बोलते हैं ना कि 50 case, if you are having a happy life, then also retire at 50 years of life or 1+ day. और यदि troubled life है तो भी just tolerate 50 years and then you retire, like separate out sort of thing. So it has to be worked out. It's a difficult situation, but that's it. Like, and we should also understand at the same time as a devotee, हम चाहते हैं कि हमारा husband, wife और बच्चे भी devotee बने. And sometimes it becomes too pushy. So one thing is we should understand very clearly is everyone is an individual soul. Sabka apna apna baggage hai, sabka apna apna rasta hai. Even if in a devotee family, every person has to fly his own plane. Aisa nahi ki husband ja raha hai to wife bhi chale jayegi saath mein, wife ja rahi to husband chala jayega. Saath mein aisa nahi hone wala hai. We have to put our endeavor in bhakti. So same way we should not be pushy on our children or husband or mother or whatever, wife or whoever. And understand, give them that their own life is there, their independent soul, their karma is there. At the same time we do our effort, we do our preaching, we do our bhakti. So that's it. Thank you. Okay, let's take the question from Mataji. इतने जल्दी तुम वृंदावन जा रहे हो तो दीस काइंड ऑफ उपमास इज कमिंग फ्रॉम योर पेरेंट्स और So for me, it is like, you know, although they are also our family, right? They are my family, we are actually a part of them. So how to tolerate that? Because they are talking about family, they are attached to it and they are actually not, what is it, they are not getting to the conscious. How do you handle it? And this is not a situation for me the first time. Everybody around me had this faced the situation first time. Every one of you have faced. How you have managed that? तो ये हमारे साथ भी हुआ था तो जब हमारी शादी हुई थी when we were married his family is very God conscious लेकिन कभी इस्कॉन के पैटर्न का ऐसा कृष्णा कॉन्शियसनेस नहीं था
तो उनको ऐसा ही लगता था कि पता नहीं ये तो था ही जोगी और एक जोगन को भी लेकर आ गया, तो उन लोगों को ऐसे ही लगता था हमारा घर कैसे चलेगा, इसको खाना कैसे देंगे, इसका पढ़ाई कैसे होगा, हमारा वंश आगे कैसे चलेगा, तो उनको भी ये सब चिंता थी, यानी एज अ वेरी बिग फैमिली बैक होम। लेकिन धीरे धीरे जब उन्होंने हमें देखा कि हम वही सब ड्यूटीज कर रहे हैं, सिर्फ हमारा मानसिक हमारा मेंटल यू नो द अंडरस्टैंडिंग इज डिफरेंट, तो धीरे धीरे वो सब भी अभी भक्ति करने लगे। नाउ हिज पेरेंट्स आर वेटिंग फॉर इनिशिएशन आल्सो। जब वो हमें देखते हैं ये करते हुए ना, तो अवर एक्शंस दे स्पीक लाउडर देन वर्ड्स, है ना, एंड वी कैन ऑलवेज एक्सप्लेन देम आल्सो। ही यूज्ड टू टेक देम फॉर यात्रास, दे यूज्ड टू कम एंड स्टे विद अस, हम लोग उनको प्रोग्राम्स में लेके जाते थे, तो धीरे धीरे उनको हमसे भी ज्यादा अच्छा लगने लग गया। तो ये इट इज अ ग्रेजुअल स्लो प्रोसेस है, लेकिन वो श्योर एंड श्योर शॉर्ट प्रोसेस है। यू नो व्हेन दे सी दैट वी आर स्टेडी एंड वी आर डूइंग ऑल अवर ड्यूटीज एंड वी आर यू नो वी हैव अ गुड रिलेशनशिप इन द हाउस, हम उनको भी अच्छी तरह से ट्रीट कर रहे हैं, तो श्योरली दिस एड्स टू अवर वैल्यू इन द फैमिली ऑल्सो। जस्ट टू एड वन लाइन टू इट, when I took to Krishna consciousness, I was about 22 years of age. I was in the final year of my college. So you can imagine the amount of ridiculism which I would have faced. All my friends were telling, tu pagal ho gaya hai, fail ho jayega. Final year of MBBS, this is the last 6 months, one of the toughest pressure zone us time. Aap imagine nahi kar, 15-15, 20-20 ghante padhna padta hai. So that was the kind of pressure which I was facing. And of course, my parents were also equally worried ki kya ho gaya hai. But then I was clear that okay, I mean timing we need to, I need to understand Bhagavad Gita for the time, because like I'm from a different city, Ujjain, and then after 12th I went to Mumbai, and that is where I came in contact with this. So I thought ki maybe 6 mahine baad fir se Mumbai, like once this college is over, I am not sure whether I will get a chance to understand Gita or not. So I said no, let's focus on this and then take the job here on it. So of course ridicule is a part of life, people will ridicule you. But you have to just be tolerant, and when they see that you are consistent, eventually they will, before that they will try to pull you down also, ridiculously ban kar dega, to bhi they will try to pull you down, because they cannot practice all these things what we are practicing. But then eventually when they see the consistency and the change in our life, then they will start appreciating us for sure. Aur jahan tak hamare parents ka especially abhi hum baat kare, to yadi aapke aur bhi relatives ho gaye, bhai behan jo bhi, eventually maybe at this age there your parents are not able to appreciate, but as they grow old they will be able to clearly see the difference between your love and care for your parents versus the other siblings who are not so God conscious. That difference will be very clear and it will be appreciable for sure, because material life is not easy, wo samajh mein aata hi hai kisi na kisi ko. So just keep patience, be a good son, daughter, whatever, and preach by example. Philosophy se hum preach nahi kar sakte ghar walon ko jana, but with your example they will be happy. Thank you. First of all, thank you Guruji and Mataji, the amazing class and a very practical Mataji, spoke very practically. My question is not particularly for the grihastha jeevan, but it is in general with attachments. While we try to become a devotee, you know, our heart becomes soft hearted. We learn compassion, we learn, you know, gratefulness. And in that process, you know, sometimes when you are being grateful to certain people, develop attachment towards those people as well. So how to handle that situation, or how to keep our mind clear that yes, at a certain point of time, that is also an attachment, which needs to be, you know, restricted somewhere. So how to, you know, cope up with that situation? So yeah, your question is nice, and like yes, you're telling we may cut off some attachments, but we develop some other attachments. But we realize that कुछ काट के spiritual life में कि नहीं मेरा मुझको यही सेवा करना है. I want to have this rasgulla for myself only. Some attachment for prasad, some attachment for service, or maybe some attachment for certain people. So as long as those people they are helping you to advance in your spiritual life, that is very nice. उसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं है. लाइक समटाइम्स यू मे गेट अटैच्ड टू अवर शिक्षा गुरु या पथ प्रदर्शक गुरु जो हमको भक्ति में लाए. नाउ इफ दैट पथ प्रदर्शक गुरु कंटिन्यूस टू इंस्पायर यू एंड टेक्स यू फर्दर अहेड इन योर जर्नी टू गॉड, दैट इज फाइन. आई डोंट थिंक देयर इज एनी प्रॉब्लम दैट. बट सपोज दैट पथ प्रदर्शक गुरु गेट साइड ट्रैक्ड, और इफ इज नॉट एबल टू इंस्पायर यू फर्दर,
and you need to connect to certain other devotees who are more advanced or to other people for your advancement spiritual life. So then we should not have a guilty consciousness ki hum isko kaise chhod sakte hain. We always remain grateful, but at the same time we continue our journey as well. So, and this, all this understanding, it will come with certain amount of experience. When we read the scriptures, when we discuss with other senior devotees, then we will develop this understanding. Nahi to kahi par humko fanaticism ho jata hai, we think that no, how I can do this, maybe this will become a Vaishnava Prad, maybe this will happen. So all those, some, many times we have seen even in our ISKCON society, like we have been here since more than almost 27-28 years. So jo ISKCON ka understanding 25 saal pehle tha aur aaj ka jo ISKCON hai, it's totally different. पहले जो मैरिज के समय जो एक्सपेक्टेशन हुआ करता था और आज के समय जो मैरिज के समय कंडीशन इवन अमंग्स डिवोटीज इट्स टोटली डिफरेंट. व्हेन वी गॉट मैरिड देयर वाज नो कंडीशन एट ऑल. जस्ट मे बी आई सेड कि ओके सेम कास्ट का होना चाहिए ताकि घर वालों में कुछ प्रॉब्लम ना हो. दैट वाज माय ओनली कंडीशन. सो बट नाउ इफ यू सी द हस्बैंड पर्सन शुड बी लुक गुड लुकिंग, शुड बी वेल्दी, सो मेनी कंडीशंस आर देयर. सो जस्ट कमिंग बैक टू योर क्वेश्चन, if the attachment is to such a person who is still helping you in advancing Krishna consciousness, that is perfectly fine as per me. But if he is hindering your spiritual advancement and you are somewhere feeling that my growth is stunted, it is stopped, then I think we should take a help of another person. There is no harm in that. I hope it's helpful. Because in general, basically. No, in general only I am talking. Yeah. Because it is like, you know, when people do something for you, so that attachment is good. We should be grateful, we should be thankful whenever possible. Even some person does even slightest thing, we should always be grateful. Gratitude is a great ornament of a devotee, no doubt. दोनों के अंदर एक टीम वर्क होना चाहिए और एक टीम मिल के हमको भगवान का सेवा करना चाहिए, घर को एक वृंदावन बना के टीम वर्क करना चाहिए. तो जो अभी शास्त्र गीता और शायद अतीम गीता में होता है कि माता जी लोगों का जो मन होता है वो थोड़ा बच्चे का तरफ होता है, वो कभी भी किसी चीज में भी वो अट्रैक्शन हो जाता है, अटैचमेंट हो जाता है. Yes, हाँ. I don't know. तो कभी भी वो बिगल जाते हैं, तो इस तरह का इसको हम लोग कैसे उनको मतलब गाइड कर सकते हैं कि हम लोग जब बाहर जगत में भी हम लोग काम करते हैं, माता जी शायद घर में ही रहते हैं, उनको मेटेरियल दुनिया के बारे में शायद उतना कुछ उनके टच में नहीं है. हमको उनको कुछ गाइड करता, वो सोचते नहीं तुम कोई को गाइड नहीं कर सकते, मैं तो शास्त्र ज्ञान में ना, इसको कैसे हम लोग मैच कर सकते हैं और भी ले. तो देखिए इसमें है ना, कई बार ऐसा होता है कि घर की मुर्गी दाल बराबर है ना, हस्बैंड या वाइफ बोलेंगे तो वो लोग नहीं सुनेंगे, लेकिन यही बात अगर कोई दूसरा डिवोटी आकर उनको समझाएगा तो वो लोग एक्सेप्ट करते हैं, है ना. तो अभी जैसे हमने बात किया था कि एक का स्ट्रेंथ है वो पूरे फैमिली का स्ट्रेंथ होना चाहिए, और कोई वीकनेस है तो दूसरे ने उसे फिलअप करना चाहिए. तो अगर वो पार्टनर फिलअप करने को नहीं अलाउ करता है, अब आप जैसे बोले तो लोग नहीं कहना मानते हैं, तो नो प्रॉब्लम, यू कैन टेक हेल्प फ्रॉम अदर सीनियर डिवोटीज जिनका वो सुनेंगे, आपको ऐसा लगता है जिनका सुनेंगे, बट श्योरली एज अ टीम वी शुड वर्क टुगेदर. सुनते हैं इस फॉलो डेट नोट्स सॉरी, इसको हम लोग कैसे इसे टीम वर्क में कैसे उसको फैमिली वाइज कैसे कर सकते हैं, शायद वो प्रभु हम सिर्फ कोशिश कर सकते हैं. एज आई सेड वी हैव टू वर्क विद डिटैचमेंट. कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचित्, अपना कर्म करो फल की चिंता मत करो. भगवान कृष्ण ने गीता सुनाई, अर्जुन ने सुनी एक्सेप्ट किया, रुद्राक्ष ने भी सुनी उन्होंने नहीं एक्सेप्ट किया, फिर भी भगवान कृष्ण ने अपना भगवत गीता बोला, एक व्यक्ति के लिए भी बोला. सो अगेन मैंने जैसे एक पॉइंट बताया था कि हम सब लोग वी आर इंडिविजुअल सोल्स, हमका हमारा अपना अपना बैगेज है. वी शुड नॉट थिंक दैट वी आर द डूअर्स. भगवत गीता में लिखा है अहंकार विमूढात्मा कर्ता हम इति मन्ये. जो हम सोचते हैं कि मैं किसी को भक्त बना सकता हूँ, मैं इसको चेंज कर सकता हूँ, मेरे हिसाब से ये करना चाहिए, तो दिस इज अहंकार विमूढात्मा, मूर्ख व्यक्ति है जो खुद को कर्ता मान रहा है. वी आर नॉट द डूअर्स,
हम नहीं बना सकते किसी को भी डिवोटी, हम किसी को बदल नहीं सकते, बट वी कैन ऑलवेज टेल देम, वी कैन गाइड देम. दस दो क्योंकि एग्जांपल दूंगा मैं ऑन बोथ हस्बैंड एंड वाइफ साइड. पहले लेट्स टॉक अबाउट द माता, जिसको थोड़ा खुश करते फिर हस्बैंड्स पे आएंगे. सो वी सी द एग्जांपल ऑफ रावण एंड मंदोदरी. मंदोदरी वाज गिविंग सच गुड एडवाइस, शी वाज अ ग्रेट लेडी. शी सेड रावण को कि आप छोड़ दो सीता को, वो आपके पूरा नाश का कारण बन जाएगी. रावण ने नहीं सुना, नहीं सुना, ही हैड टू सफर हिज फेट. राइट, व्हाट कैन मंदोदरी डू? शी ट्राइड हर बेस्ट. Now coming back to another example of Sati and Shiva, Lord Shiva. तो जब Sati insist करती है कि मुझको अपने parents के घर पे जाना है, वहाँ पे बहुत बड़ा festival है, everybody is coming together, सब मेरी बहनें, sisters अपने husbands के साथ आ रही है, मैं I want to go. शिव जी उनको बोलते हैं कि देखो मुझको नहीं लगता कि आपको वहाँ जाना चाहिए, क्योंकि आपके पिता खुश नहीं हो कि आप मेरे साथ कनेक्टेड हो, मैं आपका पति हूँ, आप आपको वहां देखेंगे, आप उन्होंने हमको बुलाया भी नहीं है, आप फिर भी जाओगे तो वो खुश नहीं होंगे. शिव जी टोल्ड सच ए ग्रेट पर्सन, बट सती से ऐसा लाइक माता जी, दे आर मोर इमोशनल, दे आर मोर अटैच्ड, पर हस्बैंड्स आर मोर लिटिल बिट मोर रैशनल, मोर डिटैच्ड. तो लेकिन सती ने इंसिस्ट किया नहीं मैं तो जाऊंगी, एंड शी लाइक दिस angrily walked off to Shiv ji, who are you to stop me? In one sense, not, I mean, they, of course, they are great persons, but just again from our understanding point of view.